देखा हाय लल्ला के और खा लिया अपने लाल के कुर्ता सिलाई पे लाल के कुर्ता सियई पे अपने लाल के कुर्ता सियई पे इनकर मम्मी लड़का मम्मी कहत रहे ना मम्मी तो कुछ पठावते नहीं है भीतरा से भजवाएंगे ना हमार पार्टी है ना हमार पार्टी से बैठे ही नबे सुनाते हैं अपने लाल के कुर्ता सिलाई पे अपने लाल के हमन और का लगवाओ बड़ा कीमती कुर्तों में हीरा जड़वाई हो लाल पीले अनवा गड़बाई हो लाल केले अंगनवा कुर्तों में हीरा गड़बाई हो। और देखा दिनेश भैया के मम्मी जी और जो लड़का का मैं तो कुर्ता देते हैं ना मम्मी मम्मी को उनके लड़का मौसी का देता सोचते हैं उनकर मम्मी दे ढाके लल्ला को मुड़ उघारे रहे उनकर मौसी कहते हैं अपने लाल के टोपी मंगाई पे टोपी मंगाई बे अपने लाल के टोपी मंगाई टोपी मंगाई पे हो टोपी मंगाई पे टोपी मंगाई पे हो अपने लाल के टोपी मंगाई पे टोपियों में झालर लगवाई हो लाल पीले अनवा लगवाई हो लाल केले अंगनवा टोपियों में झालर लगवाई हो लाल केले अंगनवा टोपियों में झालर लगवाई हो लाल केले अंगनवा। अच्छा भैया तो वहां पर जब सब मांगन पूरा हो गया तो बड़ी खुशहाली बड़ा खुशी के दिन बीतल और सबका अरमान भी पूरा भल। ई देखा आए भैया लिखते भैया मोर लिखते ना हो अरे लिखते लिखते हाय बाबू लिखते ना हो भैया लिखते अब लिखते इंद्राज गावे सवरू बेटाना हो लाला नवा ये कठिया होने के अरे हो मोरे आय बरहती एक ब्राह्मणी काशी के दरिमाना हो